Yes, so let's continue with cell structure and organization. In the previous lecture, we had completed the entire overview about prokaryotic cell, and we had seen the general structure of a eukaryotic plant cell and eukaryotic animal cell, you know, and then we had also compared the structures of eukaryotic as well as prokaryotic cell. Plant cell, animal cell ke beech mein bhi humne differences dekh liye the. And then we had started with the detailed structure of a eukaryotic cell for all its components. So, हमने cell envelopes से start किए थे, and we had discussed in detail about the cell wall. So, we have seen what is the cell wall, its location, the chemical composition. You remember that cellulose chains, micelles, you know, microtubules, macrotubules, and all. वो सब हमने structure देखा, and we have seen the cell wall. What are its functions also? So as we know, cell wall in eukaryotic cell is found only in the case of plant cell. Okay, same way, now let's go ahead with the next layer of this cell envelope, and that is the plasma membrane. Okay, plasma membrane is also known as the cell membrane and also called as the biomembrane. Ye teen naam yaad rakhna, they are all one and the same: plasma membrane, cell membrane, biomembrane. And this is a layer of the cell envelope which you find in all the living cells, plant cell, animal cell, everyone. Okay, in eukaryotes. So plasma membrane, if you see in the diagram, when you see, जब हम plasma membrane बनाते हैं, तो we just make it a small thin line. Correct? हम लोग ऐसे एक पतला सा line जैसा बना देते हैं, and we call it as the plasma membrane. Okay, it's a thin one. But if you see the ultrastructure, it has got various components, and the most important thing, the difference if you see between a cell wall and the plasma membrane is that cell wall was a freely permeable layer and a non-living layer. ये वो कोई भी substance को allow करता था अंदर बाहर जाने की. But when it comes to plasma membrane, the things are different. It is a differentially permeable membrane and a living membrane, so its structure also reflects the same. So chemically speaking, plasma membrane is composed of mainly three components. Wo hai proteins, lipids, and carbohydrates. And the major bulk of the plasma membrane consists of proteins. Carbohydrates form a very minor component. Maximum jo proportion hai wo hai proteins and lipids ka. Okay, so there are different structures. Now when you say plasma membrane, as I said, कि फ्रॉम वन सेल टू द अदर देर कैन बी अ डिफरेंस इन द कंपोजिशन. सम ऑफ द सेल्स कैन हैव मोर ऑफ प्रोटीन्स एंड लेस ऑफ लिपिड्स. सम अदर सेल्स कैन हैव ऑलमोस्ट इक्वल प्रोपोर्शन ऑफ प्रोटीन्स एंड लिपिड्स, या किसी किसी में प्रोटीन्स थोड़े कम रहे. सो दैट विल वेरी फ्रॉम वन सेल टू द अदर, बिकॉज हियर वी आर टॉकिंग अबाउट अ जनरल स्ट्रक्चर ऑफ अ प्लाज्मा मेम्ब्रेन अक्रॉस यूकैरियोटिक सेल्स. ओके, सो सबसे पहले प्रोटीन्स, एज आई सेड, दे फॉर्म द बल्क ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. सो प्रोटीन्स इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज कैटेगराइज्ड एज स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स. ओके, लाइक अगेन लेट मी टेल यू कि जो और एक लेसन है बायोमोलिक्यूल्स, देयर वी आर गोइंग टू सी डिटेल्ड स्ट्रक्चर्स ऑफ ऑल दीज मोलिक्यूल्स. ठीक है, तो उसमें तब हम देखेंगे. फॉर नाउ यू जस्ट अंडरस्टैंड कि प्रोटीन्स आर कैटेगराइज्ड एज स्ट्रक्चरल, transport, and enzymatic proteins. Okay, as the name suggests, see, proteins when you say, wo macromolecules hote hain, and individual members of a protein, ya individual units of a protein molecule are composed of what? Proteins kiske bane hote hain? Amino acids. Wonderful. Yes, proteins are made up of amino acids. Hai na? So उसका स्ट्रक्चर कॉम्बिनेशन ऐसा होता है कि देर आर डिफरेंट प्रोटीन्स विच आर प्रोड्यूस. ओके, दे फॉर्म अ वेरी ह्यूज अमाउंट ऑफ बायोमोलिक्यूल्स इन द लिविंग वर्ल्ड. तो स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स का मतलब है कि दे आर इन्वॉल्व्ड इन फॉर्मिंग द स्ट्रक्चर ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन टू मेक इट्स इंटेग्रिटी एंड टू प्रोवाइड द प्रोटेक्शन टू द सेल. तो वो स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स. ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स, एज द नेम सजेस्ट. Okay, I'll show you in detail also. Transport proteins का मतलब है कि
there are certain protein molecules present on the plasma membrane which are involved in transport of ions and molecules from inside to outside or outside to inside. कि जैसे कुछ मिनरल आयंस है सेल के बाहर उसको अंदर जाना है ओके या इवन वाटर मॉलिक्यूल्स इफ इट हैज टू गो आउट और इन तो वो ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स उसमें इन्वॉल्व्ड है एंड द थर्ड टाइप इज एंजाइमेटिक प्रोटीन्स यू नो व्हाट आर एंजाइम्स फॉर नाउ दैट इज बायो कैटलिस्ट ओके जैसे फोटोसिंथेसिस में रिकलेक्ट कर बहुत सारे एंजाइम्स हमने देखे थे है ना यस Rubisco, correct, yes. So enzymes means like they are involved in regulating the rate of a reaction. So cell ke andar, because plasma membrane onwards we call as the living part of a cell. Okay. So bahut sare jo metabolic reactions hota cell ke andar where enzymes are needed. So some of the enzymes or proteins which are a part of the plasma membrane also. Okay, so that's why proteins in the plasma membrane are of these three types. ठीक है? There is another way to categorize proteins in the plasma membrane. वो है intrinsic या also called integral proteins. And the other type is extrinsic, also called peripheral proteins. Okay? इसका this is based on their location. Again, there's a diagram coming up. You will understand it there. तो प्रोटीन के लेयर में अगर कुछ प्रोटीन मॉलिक्यूल्स बाहर की तरफ फेस करेंगे तो इट इज एक्सट्रिंसिक इफ सम प्रोटीन मॉलिक्यूल्स फेस टुवर्ड्स द सेल इनसाइड इट इज इंट्रिंसिक ऐसे याद रखना ठीक है लेट अस सी द डिफरेंसेस बिटवीन इंट्रिंसिक और इंटीग्रल एंड एक्सट्रिंसिक और पेरिफेरल ओके एक्सट्रिंसिक एंड इंट्रिंसिक तो एक्सट्रिंसिक क्या है देखना They are the proteins which occur on the surface of the cell membrane. Surface matlab, if it's a cell, if this is a cell, okay, so proteins bahar ki taraf project like this. Then they are extrinsic proteins. Okay, and in intrinsic protein, the protein molecules will be facing inward. Or they may be partially on the membrane. Then it is intrinsic protein. Samjha difference? Samjha? Extrinsic and intrinsic ka location ka difference? Yes, Sneha? पूरी तरह से या पार्शियली देन इट इज इंट्रिंसिक ओके और डायग्राम देखेंगे ना तो और अच्छे से समझेगा आई विल कम टू दैट नाउ ठीक है सो एक्सट्रिंसिक प्रोटीन्स इफ यू से दे आर अबाउट 30% ऑफ ऑल द प्रोटीन्स विच आर प्रेजेंट ऑन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन ओके एंड मैक्सिमम प्रोटीन जो होते हैं द रिमेनिंग 70% कंसिस्ट ऑफ इंट्रिंसिक प्रोटीन्स ठीक है तो मेजोरिटी ऑफ द प्रोटीन्स विच यू फाइंड ऑन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन दे आर इंट्रिंसिक वंस ठीक है बट दोनों भी जरूरी है extrinsic protein sometimes you can remove it easily because wo surface pe hota hai bahar so any mild treatment with certain chemicals okay like acid ka treatment ho gaya ya koi enzyme ka treatment ho gaya whatever so you can remove those extrinsic proteins but internal proteins are difficult to separate from the cell membrane because uske liye cell membrane ko bhi break karna padega getting it so that's why these are easily removed Well, these are difficult to separate. Okay, extrinsic protein कैसे function करते हैं? They can be receptors. अभी not going into too much detail, but receptors का मतलब है कि suppose in any one part of a body. यहाँ पे मैं example देता हूँ hormones का. Okay, in human body, you know very well, there are many endocrine glands present.
in different parts of the body. All the endocrine glands, they produce their respective hormones. And जहाँ पे hormones produce होते हैं, their function is not always necessarily on the same location. Okay, just say for example, I'll give in the pituitary gland, which is located in our brain. Okay, pituitary gland में एक hormone आता है, which is called ACTH, adrenocorticotropic hormone. 12th में आएगा डिटेल में, अभी जस्ट रिमेम्बर ACTH. अब ये पिट्यूटरी में बनने वाला ACTH, इसका फंक्शन होता है किडनी के ऊपर लोकेटेड एड्रीनल ग्लैंड. सो दैट मींस पिट्यूटरी लोकेटेड इन द ब्रेन विल प्रोड्यूस द हार्मोन, विल पुट दैट इनटू द ब्लड सर्कुलेशन, ब्लड विल कैरी द हार्मोन, एंड ये हार्मोन एड्रीनल ग्लैंड विच इज लोकेटेड अबव द किडनी, यू नो द लोकेशन ऑफ द किडनी इन द लोअर एब्डोमिन, वहां तक ये ब्लड लेके जाएगा. ओके, तो एड्रीनल ग्लैंड के सेल्स पे, उसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे ये रिसेप्टर्स होंगे विच विल आइडेंटिफाई द ACTH विच हैज कम फ्रॉम द पिट्यूटरी. तो पिट्यूटरी से रिलीज होने वाला ये जो हार्मोन है, इसका फंक्शन एड्रीनल ग्लैंड में ही आएगा. दिस फंक्शन विल नॉट बी रिफ्लेक्टेड इन एनी अदर ग्लैंड बिकॉज ये रिसेप्टर्स आर वेरी स्पेसिफिक and they are extrinsic proteins. So many a time cell ke andar wo identification zaruri ho jata hai ki kaun se molecule ko pehchanna hai, to receptors aate hain, wo extrinsic protein apna kaam karta hai. Dusra hai antigens. Antigens are mostly on the surface of pathogens. Ki agar bacteria virus aa gaya unke surface pe antigen rehna, to apne sharir ka antibody usko pehchanega. Okay, and all this kind of recognition centers, markers, recognition centers, receptors, ये extrinsic. Because पहले बाहर से पहचानना जरूरी है ना, ये receptors वगैरह अंदर रहकर फायदा नहीं. Okay, अभी जैसे तुम किसी के घर पे जा रही है, अगर doorbell का switch उनके घर के अंदर रहा तो कोई मतलब नहीं ना. Got it? वो बाहर रहते हैं, so that's a receptor, extrinsic protein. इंट्रिंसिक प्रोटीन मतलब लाइक ट्रांसपोर्ट चैनल्स, ये मॉलिक्यूल्स को अंदर बाहर पहुंचाना है. ओके, एंजाइम्स होते हैं, कैरियर प्रोटीन्स होते हैं, दे आर इंट्रिंसिक प्रोटीन्स. समझा? ओके, एंड वी विल टॉक अबाउट दिस पोलर हेड्स एंड फॉस्फोलिपिड्स इन सम टाइम, प्लाज्मा मेम्ब्रेन का जब स्ट्रक्चर देखेंगे. फॉर नाउ यू कैन जस्ट अंडरस्टैंड दे आर लूजली बाउंड, इसलिए बोला गया था कि दे कैन बी इजिली रिमूव्ड. Okay, and intrinsic proteins are firmly bound because they cannot be easily removed. Okay, ये main differences है intrinsic and extrinsic protein के बीच में. Got it? Let's go to the structure. First component, as I said, proteins. अब दूसरा component जो है plasma membrane का, वो है lipids. ओके, अब लिपिड्स जो होते हैं वो भी बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं. ठीक है, लिपिड्स में देयर इज समथिंग कॉल्ड फैटी एसिड्स प्रेजेंट व्हिच आर लॉन्ग चेन हाइड्रोकार्बन्स. इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री यू मस्ट बी लर्निंग अबाउट इट. ओके, लॉन्ग चेन फैटी एसिड्स, तो सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड दोनों हो रहते हैं. ओके, तो लिपिड्स में क्या रहेगा, दे आर कंसिस्टिंग ऑफ स्टेरॉल्स एज वेल एज फैटी एसिड्स, दोनों मिलाकर बनता है लिपिड कंपोनेंट. ओके, नाउ एज यू कैन सी यहां पे दो मेन पार्ट दिख रहे हैं लिपिड मॉलिक्यूल में. दिस इज वन कंप्लीट लिपिड मॉलिक्यूल ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. हियर यू कैन सी वन हेड पोर्शन एंड अ टेल पोर्शन. राइट, हेड पोर्शन जो है दैट इज हाइड्रोफिलिक. हाइड्रोफिलिक का मतलब है वॉटर लविंग, कि दिस पार्ट ऑफ द लिपिड मॉलिक्यूल कैन मिक्स विथ वॉटर. एंड हाइड्रोफोबिक का मतलब है वॉटर हीटिंग, कि वो पानी के साथ जुड़ नहीं सकते, जैसे ऑयल एंड वॉटर होते हैं वैसे. ओके, दैट इज हाइड्रोफोबिक. सो इन केस ऑफ अ लिपिड मॉलिक्यूल ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन देयर इज अ पोलर हेड पोर्शन
and a non-polar tail portion, both. Okay, so that's a component of sterols and fatty acids. ठीक है, the polar heads are hydrophilic, जैसे मैंने बताया. And polar head में क्या क्या रहेगा? One glycerol and a phosphate. And जो tail portion है उसमें fatty acid होगा. Getting it? Okay. And both of them are connected to each other by a glycerol molecule. So in the hydrophilic head portion, you have a glycerol with a phosphate that forms a sterol. And in the hydrophobic tail portion, you have a fatty acid which is saturated as well as unsaturated. Long chain hydrocarbon compound. सैचुरेटेड का मतलब है कार्बन कंपाउंड्स के बीच में ओनली सिंगल बॉन्ड इज प्रेजेंट, एंड अनसैचुरेटेड का मतलब है बिटवीन द कार्बन कंपाउंड्स देयर कैन बी डबल और अ ट्रिपल बॉन्ड आल्सो प्रेजेंट, उसको अनसैचुरेटेड बोलते हैं. इन केमिस्ट्री यू विल लर्न अबाउट इट इन डिटेल. समझा डिफरेंस? ऐसे होता है एक लिपिड मॉलिक्यूल इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन, hydrophilic and hydrophobic ends. Clear with this? Okay. So now carbohydrates, the third component. अब जैसे मैंने बताया कि plasma membrane में major component consists of proteins and lipids. Carbohydrates form a very minor component. तो जो carbohydrates present होते हैं, they are not even always present in every plasma membrane also. Okay. But whenever they are present, they are covalently linked molecules with the proteins and lipids. Okay, जो proteins और जो lipids के साथ रहेंगे उनके साथ connected रहेगा. If it is associated with the proteins, उसको बोलते हैं glycoproteins. If they are associated with lipids, उसको बोलते हैं glycolipids. The word glyco indicates glucose, carbohydrates. That way you can remember. ठीक है, सो ग्लाइकोप्रोटीन्स वो क्या है? दे आर अटैच टू द आउटर सरफेस ऑफ द प्रोटीन कॉम्पोनेंट. ठीक है, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन करके बोलते हैं. द मेम्ब्रेन इज नेगेटिवली चार्ज एंड बिकॉज ऑफ दैट दे अट्रैक्ट द पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन्स. तो इट्स लाइक कि सेल के बाहर से अगर कोई प्रोटीन आ रहा है उसको सेल से अटैच करना है, तो दीज आर द वंस वेयर दे कैन गेट अटैच बिकॉज ऑफ द डिफरेंस इन द चार्जेस. ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन होंगे इनके बीच में. एंड इफ यू से ग्लाइकोलिपिड्स, दे आर अटैच टू द ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल्स ऑफ द लिपिड्स. अभी जो लिपिड का मॉलिक्यूल दिखाया है उसमें ग्लिसरॉल का मॉलिक्यूल था. ओके, सो टू दैट ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल दिस ग्लाइकोलिपिड्स विल बी अटैच एंड द बॉन्ड विल बी ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड्स. सो दीज टू टाइप्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स यू विल बी फाइंडिंग ऑन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. समझा ग्लाइकोप्रोटीन्स एंड ग्लाइकोलिपिड्स? एनी कंफ्यूजन? रिमेंबर ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड ऑफ द कार्बोहाइड्रेट्स विद ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल्स ऑफ लिपिड्स. ठीक है, तो तीनों कंपोनेंट केमिकल कंपोजिशन समझा अच्छे से प्लाज्मा मेम्ब्रेन का. प्रोटीन्स, ओके, इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक, एंड द अदर वे क्लासिफिकेशन इज स्ट्रक्चरल, ट्रांसपोर्ट एंड एंजाइमेटिक. एंड लिपिड्स का जैसे मैंने बताया हाइड्रोफिलिक हेड एंड हाइड्रोफोबिक टेल. हेड पोर्शन कंसिस्टिंग ऑफ स्टेरॉल्स, ओके, विद ग्लिसरॉल, एंड टेल पोर्शन कंसिस्टिंग ऑफ फैटी एसिड्स, ओके, द सैचुरेटेड एज वेल एज अनसैचुरेटेड. And the third component is carbohydrates. So two types are there, glycoproteins and glycolipids. ठीक है, तो ये देखना. अभी talking about the structure, अभी ये तीनों components जो हमने देखा, okay, lipids, proteins and carbohydrates, how these are arranged on the surface of the plasma membrane, that can be shown with the help of two different models. तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करने के लिए जो पहला मॉडल बताया गया था दैट वाज कॉल्ड एज द रॉबर्टसन मॉडल.
which is also called as the unit membrane model or a trilaminar structure. So, जो एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन का हम लाइन बनाते हैं when drawing a cell, that one line when you magnify it and observe under the microscope, these are the layers which you find. Approximate length or the thickness of the plasma membrane is around 75 angstrom. ये जो सिंबल है इसको एंगस्ट्रॉम बोलते हैं. 1 angstrom is 10 raised to minus 10 meter. Okay, so 75 angstrom ka dimension hota hai. And you can see the green portion is the outer protein layer, which is hydrophilic. And this other green portion, abhi ye cell ke bahar face kar raha hai, and ye wala cell ke andar face kar raha hai. That's why outer protein, inner protein, both are hydrophilic. And then in between, you can see ये दिवाली के कंदील जैसा लग रहा है ना, बहुत सारे उल्टा सीधा लगा है. ओके, तो ये कुछ नहीं है, ये फॉस्फोलिपिड्स. तो जो अभी एक एक लिपिड का बताया था, एक हाइड्रोफिलिक हेड एंड अ फाइटोल टेल. ये हेड टेल ऐसा है. तो अपर पोर्शन इज वेयर द हाइड्रोफिलिक पोर्शन इज फेसिंग आउटवर्ड एंड हाइड्रोफोबिक पोर्शन इज फेसिंग इनवर्ड. नीचे वाले लेयर में उसका उल्टा प्लेसमेंट है. एंड द हाइड्रोफोबिक पोर्शन आर फेसिंग ईच अदर. ये बनता है मिडिल लेयर विच इज हाइड्रोफोबिक. तो लिपिड्स का जो हेड पोर्शन है दैट इज अराउंड 5 एंगस्ट्रॉम एंड 35 एंगस्ट्रॉम इज द हाइड्रोफोबिक टेल. ऑल दीज वेन यू एड अप इट कम्स टू अराउंड 75 एंगस्ट्रॉम. ये एक्सप्लेन किया था रॉबर्टसन अंडर द अल्ट्रा माइक्रोस्कोप. यू नो वेरी वेल इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप विच इज वन ऑफ द सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट्स विच हैव कम अप, है ना. तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अंदर द यूनिट मेम्ब्रेन ऑलमोस्ट अपीयर्स लाइक दिस. ये उसका फोटो माइक्रोग्राफ है. एंड फ्रॉम दीज ऑब्जर्वेशंस द मॉडल वॉज पुट फॉरवर्ड. ओके, बट वेन इट कम्स टू द अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, हम लोग सिर्फ रॉबर्टसन मॉडल को एक्सेप्ट नहीं करते. सम पार्ट ऑफ इट इज करेक्ट, बट एट द सेम टाइम ये देखो, रॉबर्टसन ने क्या बताया था कि ऑन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन, रॉबर्टसन सेड दैट द इनर मेम्ब्रेन ऑफ द मेम्ब्रेन इज कवर्ड विद अनकॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स. अनकॉन्जुगेटेड मतलब उसमें कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स अटैच नहीं है, इट्स ओनली प्रोटीन मॉलिक्यूल्स. And that is present on the inner surface of the membrane. And Robertson said the outer surface facing outwards consists of glycoproteins. So inner ones are unconjugated, outer ones are glycoproteins. That's what Robertson said. ठीक है, इसलिए देखना ये plasma membrane है, ये cytoplasm है, मतलब ये inner वाला part. Okay. So there you cannot see any conjugated protein. But on the outer side, you can see all the conjugated protein, glycoproteins. That is what Robertson has said. Okay, aisa ye explain kiya plasma membrane ka structure, calling it as a unit membrane model. But there were objections to this model, plasma membrane. Okay, Robertson model ko lekar objections aaye. What were the objections? First thing, according to what Robertson said, his model is rigid, but plasma membrane का जो structure है it is found to be dynamic. मतलब ये जो dimensions बताया गया है model में कि 5 angstrom, 20 angstrom, 35 angstrom, it cannot be applicable for the plasma membrane of all living cells. Dimension change हो सकते हैं ना. If I compare the cell of a pancreas and if I compare that with the cell of a parenchyma implants, so I cannot say that the dimensions will remain the same. So the thickness, chemical composition, functions, this will vary from the plasma membrane of one cell to another. Ye jo dynamic part tha, ye Robertson ne nahi bataya. He said that the model is rigid. This was the biggest objection. Okay.
सेकेंडली इट्स लाइक ये देखना डायमेंशन के बारे में अगर बोला जाए, सी माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट जैसे जो ऑर्गेनल्स होते हैं दे ऑल्सो हैव देयर ओन मेम्ब्रेन अराउंड इट, है ना, तो उनका मेम्ब्रेन भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही हुआ। अब उसका स्ट्रक्चर अगर देखा जाए सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट इज फाउंड टू बी अराउंड 50 टू 60 एंगस्ट्रॉम, व्हाइल इन जनरल इन द प्लांट सेल्स इट इज अबाउट 90 एंगस्ट्रॉम। तो ये वेरी कर रहे हैं एक सेल से दूसरे सेल में, राइट। तो रॉबर्टसन कुड नॉट एक्सप्लेन दिस। तो अगर ये वेरी कर रहे हैं तो विच कंपोनेंट ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज थिन और थिक, दैट वाज नॉट एक्सप्लेन्ड बाय, ओके। एंड लिपिड प्रोटीन रेशियो, एज आई सेड इन द बिगिनिंग इटसेल्फ, अमाउंट ऑफ लिपिड्स अमाउंट ऑफ प्रोटीन्स इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज नॉट द सेम एवरी टाइम, कभी ये कम रहेगा तो कभी वो ज्यादा रहेगा या कभी इक्वल रहेगा, so that will also vary according to the type of the membrane, okay। And the features of the unit membrane concept are not completely acceptable, only there are some features of the plasma membrane which is found to be acceptable, because of these objections which were not explained properly by Robertson, that's why now there was another model of the plasma membrane which came up, which was called as the fluid mosaic model of the plasma membrane, okay। Fluid mosaic model is the one which is widely accepted. This was put forward by Singer and Nicholson in 1972. So inka aur Robertson ka jo model tha, it was like a बिल्डिंग अप ऑफ द मॉडल विच रॉबर्टसन एक्सप्लेन। रॉबर्टसन ने भी ऐसे ही बताया था, एज यू कैन सी हियर, यू कैन सी द फॉस्फोलिपिड कॉम्पोनेंट्स भर भर के उल्टा सीधा ऐसा प्लेसमेंट दिख रहा है, राइट। तो वॉट फ्लूइड मोजाइक मॉडल सेज के द प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ओके, इट्स अ सी ऑफ लिपिड्स, बहुत सारे लिपिड मॉलिक्यूल्स है, bilayer, two layers of the lipid molecules facing each other, and like that there is a CUC, and us lipids ke samandar mein bahut sare proteins ke icebergs, you must have seen Titanic movie, iceberg dekha hai, hai na, samandar ke beech mein se barfile pahad nikalte hai, ye barfile pahad ye protein molecules hai, okay। So ye protein molecule kaise arranged hai, that is explained very clearly in this part, in this model, that's why it is written the according to this model the proteins are like the icebergs in the sea of lipids। And the another important thing jo sabse bada objection tha Robertson model mein ki whether it is dynamic or not, wo uska answer is model mein by mentioning the word quasi fluid, ये जो लिपिड मॉलिक्यूल्स है दैट इज सेड टू बी क्वासी फ्लूइड इन नेचर। सी सबसे पहले फ्लूइड वर्ड का मीनिंग क्या है, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, स्टेट्स ऑफ मैटर, व्हाट इज अ फ्लूइड, लिक्विड, नो नॉट ऑलवेज, फ्लूइड एंड लिक्विड में थोड़ा डिफरेंस, उसका एक्चुअल मीनिंग है एनीथिंग विच कैन फ्लो। स्टेट्स ऑफ मैटर के हिसाब से लिक्विड्स एंड गैसेस बोथ आर फ्लूइड्स, गैसेस भी फ्लो करते हैं ना, सॉलिड्स आर नॉट फ्लूइड्स, ओके, बट देयर कैन बी सब्सटेंसेस विच आर सेमी सॉलिड टाइप, जो जेली लाइक विस्कस होते हैं उनको बोलते हैं क्वासी फ्लूइड। तो पार्टली सॉलिड पार्टली लिक्विड, ये जो फॉस्फोलिपिड का बायलेयर है प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे उसको उससे एक्सप्लेन किया हुआ है, इट इज अ फ्लूइड बट पार्टली क्वासी फ्लूइड, एंड
उसके इस नेचर के वजह से व्हाट हैपेंस इज द प्रोटीन्स विच आर प्रेजेंट ऑन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन दे कैन एक्चुअली मूव ऑन द लिपिड्स. मतलब यू कैन इमेजिन कि एक बड़ा सा समंदर है पूरा लिपिड्स का बना हुआ, उसमें छोटे बड़े आइसबर्ग्स है जो प्रोटीन मॉलिक्यूल्स, कुछ बाहर प्रोजेक्ट हो रहे कुछ अंदर है, कुछ अंदर से बाहर पूरा जा रहे हैं. एंड बिकॉज ऑफ द सी ऑफ लिपिड्स द प्रोटीन्स आर नॉट फिक्स्ड एट वन प्लेस, दे आर स्लाइटली मूविंग अराउंड इन द सी ऑफ लिपिड्स. ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट था अबाउट दिस मॉडल विच वॉज नॉट पुट फॉरवर्ड बाय रॉबर्टसन. एंड वो मूवमेंट के वजह से इट बिकम्स अ डायनामिक स्ट्रक्चर, कि डायमेंशन हमेशा फिक्स नहीं होगा. दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट फ्लूइड मोजाइक मॉडल. समझा इसका मतलब? ओके, सो फ्लूइड मोजाइक मॉडल का बाकी स्ट्रक्चर तो रिमेन्स द सेम. यू कैन सी प्रोटीन्स, ये जो प्रोटीन बड़े बड़े मॉलिक्यूल दिख रहे हैं दीज आर सेड टू बी यू कैन से टनल प्रोटीन्स, बिकॉज वो बाहर से अंदर तक पूरा ट्रैवर्स कर. ओके, सम ऑफ देम आर एक्सटर्नल सरफेस मेम्ब्रेन प्रोटीन्स जो सिर्फ बाहर प्रोजेक्ट हो, एंड सम ऑफ देम आर ओनली प्रोजेक्टिंग इनसाइड, तो इंटरनल प्रोटीन इंट्रिंसिक प्रोटीन्स. नाउ यू अंडरस्टूड द डिफरेंस? ओके, तो अभी इसका स्पेशलाइजेशंस कि दिस टाइप ऑफ अ प्लाज्मा मेम्ब्रेन इफ यू सी देयर आर बेसिकली टू स्पेशलाइजेशंस अंडर दिस. फर्स्ट वन इज माइक्रोविलाई. यू रिमेंबर ह्यूमन न्यूट्रिशन है ना, स्मॉल इंटेस्टाइन एब्सॉर्प्शन. तो ऑन द सरफेस यू कैन सी माइक्रोविलाई प्रोजेक्शंस कमिंग अप. ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का ही मॉडिफिकेशन है ना, बिकॉज दे आर इन्वॉल्व इन एब्सॉर्प्शन. ओके, एंड द अदर एग्जाम्पल इज डेस्मोसोम्स. डेस्मोसोम्स का मतलब है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स ऑफ टू एडजेसेंट सेल्स दे आर कनेक्टेड लाइक ट्यूब्यूल्स, स्मॉल ट्यूब्यूल्स, तो उनको डेस्मोसोम्स बोल. तो ट्रांसपोर्ट बिटवीन एडजेसेंट सेल्स इज पॉसिबल बिकॉज ऑफ दैट. ऐसे करके प्लाज्मा मेम्ब्रेन के दो स्पेशलाइजेशन. ओके, सो दोनों मॉडल समझा अच्छे से, रॉबर्टसन मॉडल एंड सिंगर एंड निकोलसन मॉडल. ओके, सो आफ्टर अंडरस्टैंडिंग बोथ द मॉडल्स लेट्स टेक अ लुक एट द डिफरेंट फंक्शंस ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इन जनरल. प्लाज्मा मेम्ब्रेन का फंक्शंस मतलब वी आर टॉकिंग अबाउट प्लांट सेल, एनिमल सेल, एवरीथिंग. सो सम फंक्शंस आर एप्लीकेबल फॉर ओनली प्लांट्स, सम फॉर ओनली एनिमल्स, सम फॉर बोथ. बिकॉज सारे सेल्स के प्लाज्मा मेम्ब्रेन सारे फंक्शन नहीं करेंगे, इट विल वेरी, बट वी आर टेकिंग अ लुक एट ऑल द पॉसिबल फंक्शंस. ओके, सो द फर्स्ट फंक्शन ए प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज द ओनली लेयर ऑफ द सेल एनवेलप इन एनिमल सेल्स, एंड दैट्स व्हाई एनिमल सेल्स में अगर सेल को कोई शेप दे रहा है दैट इज द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. फॉर प्लांट सेल्स द शेप इज प्रोवाइडेड बाय सेल वॉल. ठीक है, दैट इज द फर्स्ट फंक्शन. सेकेंडली प्रोटेक्शन, कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज ऑल्सो इन्वॉल्व इन प्रोटेक्टिंग द सेल फ्रॉम एनी काइंड ऑफ फिजिकल इंजुरी, राइट. थर्डली इट रेगुलेट्स, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. सेल्यूलर सेमी परमिएबिलिटी, परमिएबिलिटी करके वर्ड है, मीन्स वर्ड कि इट इज परमिटिंग और अलाउविंग some components to enter the cell and go out, some others are not allowed. It's like if you go to a mall mein kahi rahegi, so when you enter the mall entrance mein security check hote hain, so security check mein they check your purse and everything. If you are found to be safe enough you are allowed to enter, but suppose if you carry a gun with you, your knife with you, so will they be allowing you? नहीं. तो यहाँ सेल का भी सेल वॉल वो नहीं कर पाते, प्लाज्मा मेम्ब्रेन डस दैट. इफ एनीथिंग व्हिच इज टॉक्सिक और नॉट सूटेबल फॉर द सेल ट्राइज टू एंटर इट विल नॉट अलाउ.
okay, semi-permeability, reabsorption. Reabsorption is associated mainly with the kidneys. Excretion and osmoregulation हम देखेंगे details, but ultimately kidneys क्या करते हैं कि blood को filter करते हैं, urine बनाते हैं. So when the blood is filtered, many of the useful components, जैसे कोई nutrient molecules या minerals or something which this body will require, which the body understands it is not a waste product, it has to be given back to the body, including water molecules. तो kidneys के cells के plasma membrane में ये capability है कि वो useful चीजों को reabsorb करे, urine में जाने ना दे. Okay, that is reabsorption. Plasma membrane can do that. Excretion, filtering. के harmful चीजों को filter करते. And secretion. Okay, कि cell के अंदर कोई product बन रहे हैं, तो plasma membrane से secrete होके बाहर जाएगा. Some of the hormones. Okay, like अपने शरीर में salivary glands हैं. So it is secreting saliva. So from the cells, it is diffusing out via plasma membrane. No? So secretion. So ye char main functions. Now talking about permeability, let me show you one more thing. See this. प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर जो प्रोटीन मॉलिक्यूल्स है, ओके, लाइक दिस डायग्राम इज शोइंग यू ऑल टाइप्स ऑफ प्रोटीन मॉलिक्यूल्स एंड देयर फंक्शंस, ओके, द वे एनी मॉलिक्यूल्स आर ट्रांसपोर्टेड इन एंड आउट ऑफ द सेल. अभी ये जो पोर्शन है, द लोअर पार्ट, दिस इज इनसाइड द सेल, द अपर पार्ट इज आउटसाइड द सेल, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन बीच में. सो द फर्स्ट वन यू सी, ये क्या है, दिस आर चैनल प्रोटीन विच इज रिटर्न. ओके, चैनल प्रोटीन का मतलब क्या है कि वो ऐसे जस्ट इट विल मेक अ पैसेज, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के सरफेस पे इस तरह का पैसेज बनेगा. सो एनी मॉलिक्यूल विच इज आउटसाइड, ओके, इट विल जस्ट स्लाइड डाउन थ्रू द चैनल प्रोटीन एंड गो इनसाइड द सेल. तो वो रास्ता दे रहे हैं मॉलिक्यूल को अंदर आने के लिए. तो सम मॉलिक्यूल्स आर ट्रांसपोर्टेड वाया द चैनल प्रोटीन एंड इट इज सेट टू बी अ पैसिव ट्रांसपोर्ट. अगर सपोज ये जो मॉलिक्यूल्स हैं, सेल के बाहर इनका कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, सेल के अंदर कम है, तो ज्यादा से कम की तरफ आएंगे लॉजिकली, ताकि दोनों साइड बैलेंस हो. दैट्स व्हाई फॉर दैट टू हैपन द सेल डज नॉट नीड टू स्पेंड एनी एनर्जी, इसीलिए पैसिव ट्रांसपोर्ट. ओके, सेकेंड टाइप इज कैरियर प्रोटीन. ओके, कैरियर एज द नेम सजेस्ट, कि मॉलिक्यूल जिसको अंदर आना है दैट विल गेट कम एंड गेट अटैच टू द कैरियर, फिजिकल अटैचमेंट विद द कैरियर. एंड यू कैन इमेजिन जैसे ईसोफेगस में से कैसे फूड पास होते हैं, यू रिमेंबर पेरिस्टाइलसिस, है ना, कि मॉलिक्यूल धीरे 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 करके it will be inside. So protein molecules are doing that. Then it's a carrier protein. That is also a passive transport. And a third type is against the concentration gradient. कि बाहर concentration ज़्यादा है, अंदर कम है, फिर भी अगर molecule को अंदर से बाहर जाना, getting it? Then it will have to spend energy. It's like you are in a river. Okay, the river is flowing in one direction, but you try to swim in the opposite direction. You will need lot of energy. Acha, river chhod. Imagine local train. Okay, if you are coming from Kalyan side, you want to get down at Dombivli during peak hours. So against the concentration gradient, so you will have to spend energy. Ye agar sham ka waqt rahega, you are inside a crowded train. And if you want to get down, you don't have to spend energy. You just have to stand over there, automatically you will be out. So that is carrier, channel. But ulta agar karna ho to pumps. So plasma membrane ke upar
पंप्स भी होते हैं जो एनर्जी स्पेंड करके उल्टे डायरेक्शन में मॉलिक्यूल्स को ट्रांसपोर्ट करते हैं. सो ऑल सच टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स यू विल फाइंड ऑन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन विच विल डू द फंक्शन ऑफ परमिटिंग और ट्रांसपोर्टिंग आयंस एंड मॉलिक्यूल्स अक्रॉस द मेम्ब्रेन. एंड ये जरूरी है. एंड दैट्स द रीजन दे आर इवन रेगुलेटेड ना, कि कौन से मॉलिक्यूल को अंदर जाना है, कौन से मॉलिक्यूल को बाहर आना है. दैट इज डिसाइडेड. Understood this function? Okay, so that was the third and the most important function. Okay, next function. Plasma membrane also helps in forming various other cell organelles within the cell. The plasma membrane se endoplasmic reticulum banta hai, nuclear membrane banta hai, mitochondria ka membrane banta hai. So it is derived. That is another function. Okay. It also regulates cell interactions. कि एक सेल का दूसरे सेल के साथ इंटरेक्शन, कोई फॉरिन बॉडीज वगैरह आ गया, इट्स लाइक एनी वन हेल्दी सेल इज इन्फेक्टेड, तो ऑटोमेटिकली द नेबरिंग हेल्दी सेल्स कम टू नो कि यहाँ पे हमला बोल दिया गया. ओके, सो देर इज एन इंटरेक्शन, ये जरूरी है. राइट, मेनी मेम्ब्रेन प्रोटीन्स ऑल्सो सर्व एज एंजाइम्स. तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के सरफेस पे जो प्रोटीन्स होते हैं वो एंजाइम्स का भी काम करते हैं. ओके, एंड द सेल मेम्ब्रेन इज द वन दैट सेपरेट्स द प्रोटोप्लाज्म फ्रॉम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट. हर एक सेल का अपना इंटीग्रल यूनिट, कि ये इतना एक सेल है, तो वो डिमार्केशन जो है, जो बाउंड्री सेट कर रहे हैं, वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन करते हैं. तो एवरी सेल हैज गॉट इट्स ओन इंडिविजुअलिटी. जैसे स्कूल या कॉलेज में एक क्लासरूम, दूसरा क्लासरूम, दीवार है ना बीच में, तो दैट्स डूइंग द जॉब ऑफ अ प्लाज्मा मेम्ब्रेन. गेटिंग इट? इमेजिन अगर सारे क्लासरूम एक दूसरे से ऐसे जुड़े रहते ओपन, तो व्हाट वुड हैव हैपेंड? टोटल कंफ्यूजन एंड केओस, है ना. इधर एक टीचर खड़े रहकर कुछ पढ़ा रहे हैं, बगल में दूसरा कोई टीचर खड़े रहकर पढ़ा रहे हैं, सब एक साथ चल रहे हैं, कंफ्यूजन. तो सेल के अंदर भी ये नहीं होना चाहिए. दैट्स व्हाई दिस डिमार्केशन इज नेसेसरी. राइट, एंड प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर बहुत सारे रिसेप्टर्स होते हैं, एज आई सेड इन द बिगिनिंग, हॉर्मोन्स को आइडेंटिफाई करना, दूसरे इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स या स्टिमुलस को पहचानना, शुगर मॉलिक्यूल्स को पहचानना है. तो आइडेंटिफिकेशन इज इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सो दैट द सेल कम्स टू नो कि हाँ ये मॉलिक्यूल है, इसको अंदर आने देना है. ओके, यू नो अमीबा, एवरीबॉडीज फेवरेट. अमीबा प्रोड्यूस करता है स्यूडोपोडिया. व्हाट इज दैट? फॉल्स फीट, है ना. कि अगर अमीबा है, उसके आसपास कुछ ऑर्गेनिक मैटर है जो उसको खा सकते हैं, तो इट विल प्रोड्यूस अ फीट लाइक प्रोजेक्शन अराउंड इट एंड उसको अंदर ले लेना. सो दैट फॉल्स फीट व्हिच इज प्रोड्यूस्ड इज नथिंग बट एक्सटेंशन ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. तो अमीबा जैसे ऑर्गेनिज्म ये भी कर सकते हैं. करेक्ट, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ये सब फंक्शन हो गए. एंड द लास्ट फंक्शन इज एंडोसाइटोसिस और फिनोसाइटोसिस. ओके, सेल ईटिंग या सेल ड्रिंकिंग, मतलब एक सेल WBC फॉर एग्जांपल, अपने शरीर का वाइट ब्लड सेल्स, अगर कोई पैथोजन आए तो उसको पकड़ेगा, उसको कैप्चर करके उसको पूरा खा लेगा, इंजेस्ट कर लेगा. सो इट इज नॉट एबल टू स्प्रेड द इन्फेक्शन. The plasma membrane is capable of doing that. Okay, so functions of plasma membrane, agar hum bolte hain, so major function should be told in the beginning, then you come to the minor. Exam agar is tarah ke question aate hain, when there is a more than a few points which are there, okay, abhi jaise 10 functions diya, exam mein 5 likhna hai, so you will write the main 5 first. Your first point should not be pseudopodia and amoeba. Got it? ये समझना जरूरी है. अच्छी तरह समझा प्लाज्मा मेम्ब्रेन? ओके, एनी डाउट प्लाज्मा मेम्ब्रेन में? नो. ओके, जस्ट अ सेकेंड. सो आफ्टर प्लाज्मा मेम्ब्रेन, नाउ वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन, दैट इज द साइटोप्लाज्म. ओके, वी हैव डिस्कस्ड इन डिटेल अबाउट द सेल एनवेलप, cell wall and the plasma membrane both. Now we are going inside the cell one by one.
Okay, so obviously when you talk about any living cell, inside a living cell there is a ground substance or a matrix present, which is nothing but the cytoplasm. Correct? So it's a ground substance or a cytoplasmic matrix, which is also known as the cytosol. Now, can you tell me why this matrix is required? For protection. Inside the cell? Ground substance for protection? Imagine there is no cytoplasm. Cytoplasm is like the connection between all the components inside the cell. ये माइटोकॉन्ड्रिया को पता है कि क्लोरोप्लास्ट में क्या हो रहा है, बिकॉज देयर इज समथिंग इन बिटवीन. सो दैट इज द साइटोसोल. ओके, इट्स अ मोबाइल कोलोइडल जेली लाइक सब्सटेंस इनसाइड द सेल. इसका जो टेक्सचर है ये पूरी तरह से पानी जैसा नहीं है, इट इज स्लाइटली विस्कस जेली लाइक एंड इट्स अ कोलोइड बिकॉज देयर आर मेनी पार्टिकल्स एंड सब्सटेंसेस व्हिच आर प्रेजेंट विद इन इट. Not completely dissolved, but not completely big particle wise. That's a colloid. Okay? And if you recollect, ye point pehle bataya tha, something called cyclosis, which is one of the differences between prokaryotic and eukaryotic cell. In prokaryotic cell mein, there is no cyclosis. Eukaryotic cell exhibits the process called cyclosis. Yaad hai? हाँ, वो कुछ तो मूवमेंट में डिफरेंट होता है. यस, मूवमेंट है. साइटोप्लाज्म शोज अ स्ट्रीमिंग मूवमेंट. अभी सेल है तो साइटोप्लाज्म विल कीप मूविंग विद इन द सेल, स्पेशली इन द पेरिफेरी. तो उसका जो भी मटेरियल्स है दे विल बी सर्कुलेटेड इनसाइड द सेल, एक जगह स्टैटिक नहीं रहता. सो दैट्स अ फीचर ऑफ द यूकैरियोटिक सेल. इट शोज अ स्ट्रीमिंग मूवमेंट कॉल्ड साइक्लोसिस. ओके, एंड coming to the composition, the cytoplasm liquid hai, so major component is obviously water. Okay, when the life began on the earth and when the cell like substance was first formed on the earth, so usme sabse important requirement tha water. And that is why you see the evolution of any organism on the earth, uska life hamesha shuruaat pani se hota, whether it is plants or animals or microbes, anything. राइट, सो सेल के अंदर का सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वॉटर. बिसाइड्स वॉटर इट ऑल्सो कंटेन्स अदर ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक मोलिक्यूल्स एंड दैट विल वेरी फ्रॉम वन सेल टू दी अदर. प्लांट्स में अलग, एनिमल्स में अलग, फ्रॉम वन पार्ट ऑफ अ प्लांट टू दी अदर. इफ यू कंपेयर द सेल ऑफ अ रूट एंड अ सेल ऑफ अ स्टेम ऑफ अ सेल ऑफ अ लीफ, द कंपोजिशन विल वेरी. एनिमल्स में जो पैनक्रियास के अंदर मिलेगा वो हार्ट के अंदर नहीं मिलेगा. देयर विल बी वेरिएशन. सो इन जनरल लॉट ऑफ शुगर मोलिक्यूल्स, अमीनो एसिड्स, विटामिन्स, एंजाइम्स, है ना, फ्री न्यूक्लियोटाइड्स, मिनरल्स, वेस्ट प्रोडक्ट्स, ये सब उसमें प्रेजेंट है. तो सम ऑफ देम आर ऑर्गेनिक, मतलब कार्बन कंटेनिंग लाइक शुगर्स, सम अदर्स आर इनऑर्गेनिक मिनरल्स. Okay, everything is present in the cytoplasm. And in a eukaryotic cell, you know that the cytoplasm is the main ground on which all the other cell organelles are present. So vacuoles, lysosomes, etc. जो कुछ भी है ये सब cytoplasm में present. And उसके अलावा which are very tiny ones, वो है cytoskeletal elements. This we are going to learn in detail towards the end of the lesson. साइटोस्केलेटल मतलब सम प्रोटीन टिब्यूल्स विच आर वेरी माइक्रो वंस, दे आर प्रेजेंट इन द साइटोस्केलेटन. जो जैसे सेल डिवीजन में स्पिंडल फाइबर्स बनते हैं वो सब बनाने में काम आते हैं, दे हैव रोल्स इन दैट, दैट्स व्हाई दे आर साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स. ओके, एंड साइटोप्लाज्म इज द प्लेस वेयर देयर आर रॉ मटेरियल्स प्रेजेंट. कि अगर नया प्रोटीन बनाना है तो अमीनो एसिड साइटोप्लाज्म, अगर नया डीएनए या आरएनए मॉलिक्यूल बनाना है तो न्यूक्लियोटाइड साइटोप्लाज्म में.
If a new complex carbohydrate is to be produced, glucose molecules are in the cytoplasm, the raw materials. Okay, and any metabolic activity which is taking place in the cell, photosynthesis, respiration, you can say nitrogen metabolism, amino acid metabolism, jo kuch bhi ho raha hai, chemical activity is taking place in the cell, their major source is in the cytoplasm. That's why it is called as the seat of all metabolic activities. That's why all the organelles are also important, but cytoplasm ke bina baki sabka kaam bhi mushkil hota hai. Okay, and the other important function is between different cell organelles in the cytoplasm, there is a distribution and exchange of materials which takes place. Chloroplast, for example, jahan pe photosynthesis ho raha hai. तो वहां बनेगा ग्लूकोज, ग्लूकोज का कन्वर्जन होगा स्टार्च, स्टार्च विल कम इन द साइटोप्लाज्म. इन द फ्यूचर इफ द सेल वांट्स टू कैरी आउट रेस्पिरेशन, इट विल रिक्वायर ग्लूकोज. तो साइटोप्लाज्म से स्टार्च को उठाएगा, ब्रेक डाउन करेगा, ग्लूकोज बनाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगा रेस्पिरेशन. न्यूक्लियस में ट्रांसक्रिप्शन एंड बाहर आके साइटोप्लाज्म में ट्रांसलेशन. यू रिकॉलेक्ट दैट? तो बिटवीन वन पार्ट ऑफ द सेल टू अनदर, एक पूरा कंपनी है, फैक्ट्री है, सारे डिपार्टमेंट, सारे मशीन सब काम करते हैं. ओके, दैट इज इन द साइटोप्लाज्म. समझा ये पार्ट अच्छे से? ओके, सो दैट इज व्हाई साइटोप्लाज्म इज नेसेसरी. ओके, नाउ देयर इज समथिंग कॉल्ड एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम. एंडो मेम्ब्रेन, एंडो मतलब इनसाइड, membrane means the covering, you know that. तो कुछ ऐसे cell organelles या cell के parts होते हैं, they coordinate with each other in such a way within one cell, some cell parts, not all. So some of the cell organelles or parts of a cell, they coordinate with each other and they, with proper coordination, they complete some specific task in a cell. सब मिलाकर एक task को complete करते हैं. तो ऐसे एक सिस्टम को बोलते हैं एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम. उसके कंपोनेंट्स क्या है देखना. देयर इज अ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, यू नो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, द कवरिंग अराउंड द न्यूक्लियस, फॉलोड बाय एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. दिस आल्सो वी आर गोइंग टू सी आफ्टर दिस, कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से लेकर प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक एक मेम्ब्रेन का इंटरकनेक्शन है सेल. That's why it's an endomembrane system. Okay, then you have lysosomes. ये भी हम लोग देखेंगे डिटेल में. You must have heard about it. You know, you have Golgi complex. Endoplasmic reticulum से derive होकर Golgi complex बनते हैं. Derive in the sense they are very connected. Golgi complex के vesicles बनते हैं lysosomes. Okay, many of the different vesicles. And it also gives rise to vacuoles. So all these are interconnected, starting from nuclear membrane till many vacuoles and vesicles. That's why ye sab bante endomembrane system. Along with that, kuch aise organelles hote cell mein which are very distinct, like they are not a part of the endomembrane system. They have their own distinct membrane. Wo apna independent ek kaam karte. So they bring about specific energy conversions. Okay, and वो दूसरे organelle के साथ मिलकर नहीं काम करते, they have their own function. So ऐसे दो main organelles होते हैं, mitochondria and the other one is chloroplast. Okay, because mitochondria function क्या है one word में? Energy producer. One word. Which process? R for? R for? What you said ki energy produce karna, that is correct. But what is the name of the process? Which process gives energy to the cell? Autophagy. R से क्या है?
recollect aerobic anaerobic कुछ याद आया ग्लाइकोलाइसिस क्रेब्स साइकिल अरे रेस्पिरेशन यस माइटोकॉन्ड्रिया फंक्शन है रेस्पिरेशन एंड रेस्पिरेशन इज द प्रोसेस विच गिव्स एनर्जी ठीक है सिमिलरली क्लोरोप्लास्ट का फंक्शन पूछे तो यू नो फोटोसिंथेसिस ओके तो साइटोप्लाज्म में ये सारे जो ऑर्गेनल्स एंड डिफरेंट पार्ट्स विच आर प्रेजेंट नाउ यू अंडरस्टूड द डिफरेंस बिटवीन समथिंग कॉल्ड एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम एंड समथिंग कॉल्ड डिस्टिंक्ट सेल ऑर्गेनल्स बट ऑल आर इक्वली इम्पॉर्टेंट ठीक है ओके नाउ लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन दैट वॉज ऑल अबाउट साइटोप्लाज्म ठीक है टू मोर वी हैव टू डू फॉर टुडे दैट इज एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम एंड गॉल्गी कॉम्प्लेक्स ठीक है ये दोनों कनेक्टेड है तो हम साथ में कर लेते हैं ठीक है नाउ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम ओके फर्स्ट ऑफ ऑल द वर्ड रेटिक्यूलम मीन्स नेटवर्क इसलिए यू रिमेंबर लीफ वेनेशन रेटिक्यूलेट नेटवर्क ओके सो हियर इनसाइड द सेल एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम कहाँ लोकेटेड है दिस इज द न्यूक्लियस having its membrane called nuclear membrane या nuclear envelope okay nuclear envelope से ही मतलब I'll show you this way कि अगर ये nuclear envelope है okay तो nuclear envelope से ही इस तरह का connections बनते हैं and then ये आएगा plasma membrane cell का so the structure which is connecting the nuclear membrane to the plasma membrane forming a network like pattern usko bolte endoplasmic reticulum understood the location and endoplasmic reticulum ko hum bolte supportive framework of the cell or skeletal framework of the cell because this is the one that provides strength to the cell from within okay that is ER endoplasmic reticulum okay so endoplasmic reticulum kya hai it is like a network which is present within the cytoplasm isliye endoplasmic matlab inside the cytoplasm network like structure okay it is found in all the eukaryotic cells exceptions are there jaise ova the female gamete and the mature RBC in my endoplasmic reticulum nahi dikha gaya they are not needed over there okay under electron microscope ye jo photo dikh raha hai this is an electron microscopic image so here you can see it appears like a network of membranous sacs or tubules inko bolte cisternae ye jo dikh raha hai na aise tubule like they are called cisternae okay and because of this cisternae the entire cytoplasm is divided into two parts okay there is something called laminal cytoplasm jo ER ke lumen ke andar and the one which is outside the lumen of ER usko bolte hain non laminal cytoplasm so eukaryotic cell membrane jo hai uska more than 50% is formed by the ER So it has got three components. Major part is the cisternae. Along with that, there are globular molecules or structures like this, which are called vesicles, and there are tube-like structures called tubules. So ER में ये तीन होते हैं: cisternae, vesicles, and tubules. So as I said, कि nuclear envelope का जो membrane है, उससे continuous तक plasma membrane तक ये ER का membrane. And that's why it acts like a intracellular supportive framework. कि inside the cell a kind of a skeleton हो गया ना and all the cell organelles are able to remain in a somewhat fixed position because of that. That's why ER is necessary. And if you observe the ER carefully,
कुछ ईआर ऐसे होते हैं जिनके सरफेस के ऊपर छोटे छोटे ऐसे डॉट जैसे दिखेंगे, एज यू कैन सी ओवर हियर। ये जो ग्रेन्यूल्स या डॉट लाइक स्ट्रक्चर्स है, दे आर राइबोसोम्स। तो अगर उनके ऊपर राइबोसोम्स प्रेजेंट है तो दे अपीयर वेरी रफ, तो उसको बोलते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंड ऑन सम ऑफ द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दीज राइबोसोम्स आर एब्सेंट, सो दे अपीयर स्मूथ, सो वी कॉल इट स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। सो बेस्ड ऑन द प्रेजेंस और द एब्सेंस ऑफ द राइबोसोम्स, ER is of two types, वो है rough endoplasmic reticulum and smooth endoplasmic reticulum। समझा? Okay, talking about the composition of the ER, so 60% proteins, 40% phospholipid, because वो membrane का ही continuity है ना, तो structure is not much different from that of the plasma membrane, तो unit membrane structure है, globular structure है, okay? Only thing the difference is between the thickness. Plasma membrane ka thickness around 80 to 100 angstrom hai. Endoplasmic reticular membrane is around 50 angstrom. That's a slight difference. Okay. And it is said to be a mobile and elastic membrane according to Buckley in 1964. Mobile matlab it can slightly be flexible, moving, fluid type. Elastic ka matlab it can stretch but it can come back to the original shape. That's a property called elasticity. Okay. And between the ER components and the cytoplasmic matrix, there is a functional exchange of materials which take place. Okay. And in the respiration, aerobic respiration ka ek step hai jisko bolte hain electron transport chain. Uske jo enzymes hai, wo ER ke membrane pe present. It's a part of respiration. ठीक है, तो structure is clear ER का. Okay, so talking about the functions. Now ER has got some general functions, and there are some specific functions जो सिर्फ RER का है और some है which are only for SER. तो पहले general functions of endoplasmic reticulum, it is mechanical support from within. इसलिए उसको supportive या skeletal framework बोलते हैं. Second function, intracellular transport system. Okay, within the cell, transport of materials. Thirdly, exchange of materials. Cell ke andar aur cell ke bahar agar exchange karna hai, to ER is involved in that. Are you aware about these two words? Glycogenesis and glycogenolysis. It was there in 10th standard, if I'm not wrong. Glycogenesis मतलब फॉर्मेशन, ओके, ग्लाइको इज ग्लूकोज, जेनेसिस मतलब फॉर्मेशन, तो ग्लूकोज का फॉर्मेशन दैट इज ग्लाइकोजेनेसिस एंड ग्लाइकोजेनोलाइसिस। लाइसिस का मतलब है ब्रेकडाउन, तो ब्रेकडाउन ऑफ ग्लाइकोजन टू प्रोड्यूस ग्लूकोज। तो ये जो दो प्रोसेस हैं, ये ईआर पे होते हैं। ओके, टॉकिंग अबाउट द फंक्शंस ऑफ एसीआर, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम वेयर राइबोसोम्स आर एब्सेंट, तो उनका फंक्शंस होगा फर्स्टली फॉर्मेशन ऑफ लिपोप्रोटीन कॉम्प्लेक्स। लिपिड्स एंड प्रोटीन्स का कॉम्प्लेक्स बनाने का काम एसीआर, फैटी एसिड्स का ब्रेकडाउन या डाइजेशन इज ऑन द एसीआर, लिपिड्स का स्टोरेज, ओके, कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस एंड स्टोरेज, कोलेस्ट्रॉल इज वन ऑफ द लिपिड्स, यू नो दैट, ओके, एंड डिटॉक्सिफिकेशन, कि अगर कोई पॉइजनस कंपाउंड, टॉक्सिक कंपाउंड सेल के अंदर आ गया which has to be detoxified. So that is done by SER. Okay. And also storage of calcium ions. That is also possible by SER. So whenever in the cell it is required, ye sabka storage, breakdown, synthesis of SER karte.
ठीक है. एंड इफ यू टॉक अबाउट द फंक्शंस ऑफ ओनली आरईआर, देन मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन इज सिंथेसिस एंड सेक्रेशन ऑफ प्रोटीन्स. इसीलिए राइबोसोम्स जो है, विच यू आर गोइंग टू सी इन डिटेल लेटर, दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज द प्रोटीन फैक्ट्रीज ऑफ द सेल. तो वो प्रोटीन्स बनाने का काम. एंड आरईआर इज ऑल्सो इन्वॉल्व इन फॉर्मेशन ऑफ द मेम्ब्रेन. कि अगर कोई सेल है जो न्यूली डिवाइडेड है एंड उसमें नया प्लाज्मा मेम्ब्रेन बिल्डअप करना है, तो आरईआर इज द वन. सो न्यू मेम्ब्रेन प्रोटीन्स आर एडेड, फॉस्फोलिपिड्स आर एडेड टू द मेम्ब्रेन. ओके, उसका कुछ पोर्शन है जो दूसरे पोर्शन में ट्रांसफर करना है विद इन द सेम मेम्ब्रेन, दैट इज कैरिड आउट बाय आरईआर. ओके, सो व्हेन यू टॉक अबाउट द फंक्शंस ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम, यू कैन कैटेगराइज इट इन दीज थ्री वेज. एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम समझा अच्छे से. ओके, विल गो टू द लास्ट वन फॉर टुडे, दैट इज गोल्गी कॉम्प्लेक्स. ओके, व्हाई इट्स इट हैज गॉट सच अ फनी नेम, गोल्गी कॉम्प्लेक्स. इसका शेप अजीब रहता है. नहीं, इट वॉज डिस्कवर्ड बाय अ पर्सन कॉल्ड कैमिलो गोल्गी. उसने अपना नाम दे दिया. ओके, अगर तूने डिस्कवर किया होता तो स्नेहा कॉम्प्लेक्स. ओके, तो सम पीपल दे गिव द नेम टू इट. सो इट वाज डिस्कवर्ड बाय समबडी कॉल्ड कैमिलो गोल्गी. ओके, एंड दैट्स व्हाई गोल्गी कॉम्प्लेक्स. सो गोल्गी कॉम्प्लेक्स जो है, दे आर इट्स अ एक्सटेंशन ऑफ द फंक्शंस ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम. ओके, तो ये क्या करते हैं, असेंबली मैन्युफैक्चरिंग कम पैकेजिंग एंड ट्रांसपोर्ट यूनिट ऑफ द सेल. Imagine to make it simpler. Okay, for example, you like pizza. Chera chamak gaya. So suppose ghar baithe baithe tune call lagaya Domino's pe, and you placed your order. Ki so and so pizza I wanted. You know the rule, 30 minutes mein aana chahiye. To wahan jahan pe order diya hai, unke kitchen mein wo pizza banega. Correct. So किचन में पिज्जा बन रहा है, दैट इज एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. अब जो पिज्जा बनेगा वो डिलीवरी बॉय ऐसे हाथ में उठा के लेकर आएगा क्यों? नहीं. तो क्या करेगा, असेंबली पैकेजिंग ट्रांसपोर्ट. नाउ यू अंडरस्टूड. सो व्हाट द डिलीवरी बॉय इज डूइंग इज द फंक्शन ऑफ गोल्गी कॉम्प्लेक्स. तो यहां पर पिज्जा को हटा के प्रोटीन लेकर आ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम प्रोटीन बनाया. अब वो प्रोटीन को सेल के बाहर लाना है, तो उसका पूरा पैकेजिंग वगैरह करते हैं, असेंबली करते हैं, उसमें कुछ और ऐड करना है, प्रोसेस करना है, देन पैक करके डिलीवर. इसलिए इट इज ऑल्सो नोन एज द डिलीवरी सिस्टम ऑफ द सेल. नाउ यू अंडरस्टूड. ओके, ईजा बोलते ही सब समझ में आ गया बराबर ना. ओके. So talking about the structure, Golgi apparatus looks somewhat like this. Okay, and it is like an extension of the endoplasmic reticulum jo humne dekha. So it is, that is why cell ke andar agar hum dekhenge to jahan endoplasmic reticulum hai uske paas mein hi Golgi complex bhi dikhega, because they have to be nearby. Okay, and major part of the Golgi apparatus, as you can see, ये इस तरह के membranous sacs हैं called lumen. You can see. इनको बोलते हैं सिस्टर नेम, द सेम नेम विच वॉज देयर फॉर ईआर. सो देर आर सैक्स ऑफ मेम्ब्रेनस स्टैक्स, फ्यू टू मेनी, द नंबर विल डिपेंड फ्रॉम वन सेल टू अनदर. ओके, एंड डायमीटर ऑफ दिस सिस्टर नेम इज समवेयर अराउंड 0.5 टू 1 माइक्रोमीटर. ठीक है, एंड थिकनेस, मोलिकुलर कंपोजिशन, ये सब वेरी करेगा. जैसे सिस्टरने के सेंटर पोर्शन पे थिकनेस अलग है, टुवर्ड्स द एंड्स यू कैन सी द थिकनेस इज डिफरेंट. सो इट विल वेरी. ओके, एंड इनसाइड द सेल गोल्गी कॉम्प्लेक्स का जो ओरिएंटेशन है वो एकदम यूनिक है. कि ये जो ऊपर वाला फेस है, दिस वन, इट इज रिटन अ सिस फेस. दिस विल फेस टुवर्ड्स द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. एंड जो नीचे वाला फेस है कॉल्ड ट्रांस फेस, दैट विल फेस टुवर्ड्स द सेल मेम्ब्रेन. ये ओरिएंटेशन करते हैं.
एंड ईआर एंड गॉल्गी अपैरेटस के जो सिस्टर्ने हैं दोनों में डिफरेंस ये है कि इन द केस ऑफ ईआर द सिस्टर्ने आर कनेक्टेड टू ईच अदर, बट इन द गॉल्गी कॉम्प्लेक्स द सिस्टर्ने आर नॉट कनेक्टेड टू ईच अदर एज यू कैन सी. ओके, तो सिस फेस इज सेड टू बी द रिसीविंग फेस या फॉर्मिंग फेस एंड ट्रांस फेस इज कॉल्ड एज द अपोजिट साइड और द मैच्योरिंग फेस. कि लाइक इमेजिन पिज्जा वहां पे बन के आया बट उसमें एडिशन केचप के पैकेट्स डाल दिए, ऑरिगेनो के पैकेट्स डाल दिए, चिली फ्लेक्स के पैकेट रख दिए, उसको बॉक्स में पैक किया, ट्रांस फेस से डिलीवरी बॉय लेके निकला. दैट्स व्हाट यू कैन इमेजिन. गॉट इट? इसलिए सिस फेस ट्रांस फेस. नाउ इज इट क्लियर? स्ट्रक्चर समझा? बाकी ज्यादा कुछ नहीं है स्ट्रक्चर में. ओके, सो नाउ व्हाट हैपेंस इज, अभी जैसे ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बना. एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो वेसिकल है, आई टोल्ड यू सिस्टर्ने ट्यूब्यूल्स एंड वेसिकल्स, तो उसमें जो वेसिकल्स हैं विच इज कमिंग टुवर्ड्स द गोल्गी कॉम्प्लेक्स उनको बोलते हैं ट्रांसपोर्ट वेसिकल्स, जिसमें प्रोटीन है. तो ईआर में से ट्रांसपोर्ट वेसिकल्स सेपरेट होके इट कम्स टुवर्ड्स द सिस फेस एंड सिस फेस के ल्यूमेन में वो प्रोटीन को डाल देते हैं जहां इसका बाकी का प्रोसेसिंग होगा. सो इट इज प्रोसेस्ड पैकेज्ड एंड सिक्रीटेड आउट फ्रॉम द ट्रांसफेस. दैट्स हाउ यू कैन अंडरस्टैंड. ठीक है, सो गॉल्गी कॉम्प्लेक्स का फंक्शंस क्या हुआ? फर्स्टली टू टाइप्स ऑफ फंक्शन, कि ईआर में जो प्रोटीन्स वगैरह बनेगा, जो भी प्रोडक्ट्स बनेगा, उसका प्रोसेसिंग, पैकेजिंग एंड सिक्रीशन. एंड सेकेंड फंक्शन इज कि ईआर से डिपेंडेंट नहीं है, सम प्रोडक्ट्स आर प्रोड्यूस्ड बाय द गॉल्गी इटसेल्फ. ओके, ऐसे करके दो फंक्शन है. ठीक है, इन द सिस्टर्ने ऑफ द गॉल्गी कॉम्प्लेक्स देयर आर स्पेसिफिक एंजाइम्स प्रेजेंट विच कैरी आउट स्पेसिफिक फंक्शंस. ओके, एंड रिफाइनिंग मॉडिफिकेशन ऑफ द प्रोडक्ट टेक्स प्लेस. कि जैसे कोई प्रोटीन मॉलिक्यूल है जो ईआर में बन गया, उसको गॉल्गी तक पहुंचाया, अब गॉल्गी क्या करेगा, उसमें कुछ शुगर कंपोनेंट ऐड करेगा तो ग्लाइकोप्रोटीन बनेगा, लिपिड ऐड किया, कार्बोहाइड्रेट ऐड किया तो ग्लाइकोलिपिड या ग्लाइकोप्रोटीन बनेगा. गेटिंग इट? यू ऑर्डर फॉर द पिज्जा, इफ यू गेट ओनली द पिज्जा यू विल अगेन कॉल दैट पर्सन ना, केचप क्यों नहीं दिया, ऑरिगेनो क्यों नहीं दिया. गेटिंग इट? सो दैट इज द वन विच इज being done over here. ठीक है, and then sometimes it also prepares its own products. जैसे pectin जैसे compounds है which can be a part of the cell wall, plant cell. तो non-cellulose polysaccharide like pectin and all, it is produced by the Golgi itself. वो ER में नहीं बनते. Okay, and when they leave from the trans phase, they are called as transport vesicles. जो ये cis phase के तरफ से आते हैं वो भी transport vesicle. Trans phase से पूरा तैयार होकर जो निकलता है, that is also transport vesicle. But while leaving from the trans phase, उन vesicles के ऊपर कुछ markers भी fit हो जाएंगे, some proteins, जो receptors वगैरह का काम करेगा. कि अगर ये protein किसी और cell में जाना है तो वहां identification. That is also done by the Golgi complex. तो उसको बोलते हैं vesicular transport model. This kind of a transport. Got it? Pizza delivery वाला लेके आ गया. How do you identify कि वो अपना ही pizza है? How do you identify कि मैंने जो order दिया वही आदमी लेकर आ रहा है करके? He is wearing a bill देगा और uniform रहेगा. देगा. है ना? घर के खिड़की से देख लिया नीचे आ गया तो कैसे पहचानेगा इतने सारे लोगों में से? He is the one. Getting it. Markers. Got it? Okay. And the other model to explain it, something called cisternal maturation model. Okay. वो क्या बोलते हैं कि अभी जैसे endoplasmic की तरफ से एक vesicle गया, उसका refining, modification वगैरह होके transphase से निकला. That is one model. The other model, according to some recent studies, वो क्या बोलते हैं कि cisternae of the Golgi body, they themselves move from cis to the transphase. Okay, and then they leave as vesicles.
ये भी एक ऑब्जर्वेशन है रिसेंट स्टडीज के हिसाब से, दैट इज कॉल्ड एज सिस्टर्नल मैच्योरेशन मॉडल. सो लाइक दैट फॉर गॉल्गी यू हैव टू डिफरेंट मॉडल्स. ओके एंड लास्ट पॉइंट, ही लाइक सम ऑफ द वेसिकल्स इन गॉल्गी दे आर ऑल्सो नोन टू रिसाइकल देयर एंजाइम्स. अगर एक बार एंजाइम यूज हो गया तो सिस्टर ने जो आगे जाके मैच्योर होके निकला है उसके एंजाइम वापस लेस मैच्योर रीजन में लेकर आते हैं सो दैट इट कैन बी रीयूज्ड. तो इस तरह का स्टडी भी हुआ है, इट हैज बीन फाउंड आउट. ओके सो विद रिस्पेक्ट टू गॉल्गी अपैरेटस यू जस्ट नीड टू नो ओनली दिस मच. समझा गॉल्गी अपैरेटस एंड हाउ दे आर कनेक्टेड. ओके नेक्स्ट सेशन में वी विल कंटिन्यू विद लाइसोसोम्स. Lysosomes and vacuole. Whenever cell के बारे में study करते हैं ना, always plasma membrane, endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosomes, vacuoles. इसी order में पढ़ना होता है. Because plasma membrane nuclear membrane से endoplasmic reticulum बनते हैं. Endoplasmic reticulum से Golgi vesicles connected. Golgi complex से जो vesicles निकलते हैं, some of them behave like lysosomes. एंड जब लाइसोसोम्स का सारा फंक्शन खत्म हो जाए तो वो वैक्यूल बन जाए, दैट्स व्हाई दे आर कनेक्टेड. सो वी विल कंटिन्यू विद लाइसोसोम्स इन द नेक्स्ट सेशन. ठीक है समझा अच्छी तरह से, नो डाउट. अच्छे से गो थ्रू करना है, थोड़ा टेक्निकल टर्म्स है, स्लाइटली बियॉन्ड इमेजिनेशन आई कैन अंडरस्टैंड, बट थोड़ा पढ़ना पड़ेगा. ओके okay?